कुछ साइंसदानों का ये मानना था कि ज़मीन अंदर से जाकर खाली है। इसी बात को लेकर 1970 को रूस में एक गड्ढा खोदने का आगाज हुआ। ज़मीन की गहराई नापने के लिए उन्होंने एक प्रोजेक्ट शुरू किया जिसका नाम था कोला सुपर डीप बोर होल। इस प्रोजेक्ट में ज़मीन के अंदर तकरीबन 12 किलोमीटर खुदाई की गई। मतलब इतनी गहरी खुदाई आज तक कभी नहीं हुई थी। फाइनली ज़मीन के अंदर 12 किलोमीटर खुदाई करने के बाद मशीनों ने काम करना छोड़ दिया, क्योंकि ज़मीन के अंदर तकरीबन 170 डिग्री सेल्सियस हो चुका था, जिसकी वजह से मशीनों का काम करना नहायत मुश्किल हो गया। उसके बाद उन्होंने कुछ कैमरे भेजे ज़मीन के अंदर, लेकिन वो कैमरे भी नाकाम रहे क्योंकि इतने तापमान में कैमरे ही गल जाते थे अंदर से। उसके बाद उन्होंने ज़मीन के अंदर कुछ माइक्स भेजे, लेकिन उन माइक से जो आवाज़ रिकॉर्ड हुई सब साइंसदान हैरान हो गए। उसके बाद ये सुराग बंद हो गया और लोग आज भी इस सुराग को देखने जाते हैं। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।